हेलो सुरेंद्र जी, आपके लिए बहुत बेहतरीन लव शायरी का वीडियो लाया। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा सुरेंद्र जी। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करते हैं। एक अदा आपकी दिल चुराने के लिए, सुरेंद्र जी, एक अदा आपकी दिल चुराने के लिए, एक अदा आपकी दिल में बस जाने के लिए, एक चेहरा आपका चांद सा, एक चेहरा आपका चांद सा, और एक जिद हमारे चांद पे पाने की, और एक जिद हमारे चांद पाने की, और एक जिद हमारी चांद पाने की।